साथियों नमस्कार। साथियों मैं आपका साथी वेद संदीप। साथियों आज फिर से हम खांसी पे बात करने वाले हैं। खांसी चाहे किसी प्रकार की हो, चाहे सूखी हो या गीली हो, चाहे कफ जमा हुआ किसी तरह की खांसी हो, कफ की खांसी हो, तो सब तरह की खांसी में हम जो प्रयोग बताने वाले हैं वो सब तरह की खांसी में काम आएगा। साथियों हमारे जो सामने एक बोतल पड़ी है, ये एक कांच की बोतल है। साथियों इसमें शहद है छोटी मक्खी का, वो भी बिल्कुल ओरिजिनल है। तो साथियों आपको जो शहद लेना है वो छोटी मक्खी का ओरिजिनल शहद लें। तो खांसी की दवा बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा साथियों, आप 100 पत्ते पान के लीजिए और पान के पत्तों को आप मिक्सी में ग्राइंड कीजिए और मिक्सी में ग्राइंड करने के बाद उसको किसी चुन्नी में डालकर निचोड़कर उसका रस निकाल लीजिए। थोड़े थोड़े करके पत्ते को ग्राइंड कीजिए, चटनी जैसा बन जाए, चुन्नी में डाला, निचोड़ा और रस निकल जाएगा। अब जितना रस हो उतना उसमें अदरक का रस डालें। जैसे 100 ग्राम पान का रस है तो 100 ग्राम ही अदरक का रस डालें, दोनों को मिला लें। इसी तरह का अदरक का रस निकालें, किसी मिक्सी या कुंडी घोटे में उसको कूट के और चुन्नी से निचोड़ के छान के रस निकालें। अब दोनों की समान मात्रा हो गई, 100 ग्राम अदरक का रस हो गया, 100 ग्राम पान की पत्तों का रस हो गया। अब दोनों की मात्रा के बराबर 200 ग्राम आपको उसमें शहद मिलाना है छोटी मक्खी का। तो साथियों आपकी दवा तैयार होगी। साथियों कैसी भी खांसी हो, चाहे कितनी भी भयंकर खांसी हो, साथियों एक खुराक लेने मात्र से ही आप 50% सही हो जाओगे। श्वास की बीमारी हो, खांसी हो, आपको नज़ला हो गया हो, जुकाम हो गया हो, किसी तरह का वायरल इन्फेक्शन हो गया हो, तो उसमें आप ये जो हमने ये खांसी की दवा बताई है, ये आप 2 ढक्कन सुबह शाम गर्म पानी में मिला के लीजिए। आपकी 100% गारंटी के साथ आपकी खांसी है वो सही हो जाएगी। तो साथियों छोटी सी जानकारी के लिए धन्यवाद। साथियों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करो।